Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Roll number one. Roll number one. Roll number one. Absent. Roll number two. Present, ma'am. So roll number one absent. Roll number two present. Roll number three. Present, ma'am. Four. Present, ma'am. Five. Present, ma'am. Six. Present, ma'am. Present. We six. Ma'am, me. Rajdeep. Okay. Seven. Present, ma'am. Eight. Present, ma'am. Nine. 10. Present, ma'am. 11. Present, ma'am. 12. Present, ma'am. 13. Present, ma'am. 14. 14 present. 15. Present, ma'am. 16. Present, ma'am. 17. Present, ma'am. 18. Present, ma'am. Order number 1 present. 19. Present, ma'am. 20. Present, ma'am. 21. Roll number 21. 22. Present, ma'am. 23. Present, ma'am. 24. Present, ma'am. 25. Present, ma'am. 26. 27. Present, ma'am. 28. Present, ma'am. 29. Present, ma'am. 30. Present, ma'am. 31. Present, ma'am. 32. 32. Roll number 32. 33. Present, ma'am. 34. Present, ma'am. 35. Present, ma'am. 36. Roll number 36. 37. Present, ma'am. 38. Present, ma'am. 39. Present, ma'am. 40. Roll number 40. Present, ma'am. Present, ma'am. Yes, ma'am. 42. Yes, ma'am. 43. Present, ma'am. 44. Okay, 45. Here I am getting 3 student absent, but according to this, the participants are 44, including me. Actually, 2 students are absent, they are showing in this meet. But 21, here I am getting absent 21, present. Roll number 21, present. Roll number 32. Roll number 32. Roll number 36. I'm getting 3 absent. 36 present. So 21 and 32, they are absent for today. Yesterday I gave one my handwritten note. Have you gone through that? Am I audible? I'm asking something. Yesterday I gave my handwritten note on quantum mechanics, that application of the Schrodinger wave equation. Pare ho koi? Bolo. Jo kal discuss kiye the, wahi to bheje the. Yes, ma'am. जो कल डिस्कस किए वही भेजे थे. अभी देखो 3 डायमेंशन बाकी है, वो हम कर रहे हैं.
This board is visible or not? Whiteboard? Yes, ma'am, visible. Okay. So today I am going to discuss particle in three-dimensional box. So that I want to discuss. Yesterday I discussed one-dimensional. Now today I will discuss three-dimensional box. So I'm just drawing the box first. So I'm drawing the box. Say this is the x-axis, this is the y-axis, and this is the z-axis. Understand? So these are the three axes. Here in this, as it is LA, so this one, it is LX. This is, what is this? This is LY, and up to this. What is this? LZ. So this is the, now let us consider a free particle. We are considering one free particle of rest mass M is confined within the rectangular box of side. What are the sides? LX, LY, and LZ. So in this rectangular box, one particle of mass M, free particle at rest mass M is confined within this box. Why it is confined? Because there is some potential. So what is the form of the potential? Say initially, I will not write here VX. Here I will write VR. Initially, I wrote Vx, but here I will write Vr. So what is the value of the potential inside the box? Say, zero. In the same way, one-dimensional well. So here it is three-dimensional. So Vr is equal to zero. Where? I'm putting the limit inside the box. So putting the limit, 0x less than Lx. Then 0y less than Ly. 0 what? Z less than Lz. So in all these regions, that means where it is, it is inside the box. So 0 to LX, 0 to LY, 0 to LZ. So here, this is 0, 0, 0 points. So 0 to LX, then 0 to LY, 0 to LZ. Here, the value of the potential is 0. So inside the box, the value of the potential is 0. This is three-dimensional box. And what is the value of the potential outside the box? Say, from one-dimensional conception, what is the value of the potential outside the box? Infinity. So infinite potential is there, but inside the box, three-dimensional box, the value of the potential is what? Zero. Now in the same way, I will start in the same way that I started in one-dimensional case. So what is the Schrödinger wave equation? Here I will write. So here I have to write in one dimension. Why it is not shifting? I don't know. There is some network problem here. My slide is not shifting. Don't know what is happening here today. Let just wait for a little. It is not shifting. Oh God. Can you all hear my voice? Yes, ma'am. Sure, but it is not shifting. What should I do? Nothing is happening here. Then if I start this jam board, I off this one, then what is happening? Let me check. Another jam board. The screen is visible. Yes, ma'am. So it is
Yes, ma'am. This sign it is giving. This symbol is given. It is in hang condition. What is happening? Hey, okay, if you can hear me, then if I just stop this presentation, then again start, you will, all will join, huh, again, if it is not, responding. लीव करके फिर से ज्वाइन करना है क्या? हाँ लीव कर दो, फिर से ज्वाइन करना है। लिंक स्टॉप करेंगे। करो। मैम क्या लिंक भेजेगी कि इसी में ज्वाइन करना है फिर से? नहीं नहीं भेजेगी। या तो मैम खुद इसमें ज्वाइन करेगी या लिंक भेजेगी? मैम बोल रही हूँ वेट फिर अगेन ज्वाइन किसमें? वो पहले बोली अभी बोल रही है, पहले बोली वेट फिर बोली अगेन ज्वाइन। यही लिंक में ना? हाँ यही लिंक में, और कोई लिंक तो भेजी नहीं अभी तक। वो 10-15 में भेजी।
हम लोग का तो नेटवर्क ठीक है, तो हम लोग फिर से क्यों ज्वाइन कर रहे हैं? मैम को ज्वाइन करना चाहिए ना। वही पता नहीं क्या कर रही है मैम। मुंबई तनय कौन है यार? ये हमारे तनय भैया गुप्ता जी। सुबह सुबह उसको शांति नहीं है। नहीं नहीं उसको कहाँ से शांति मिलेगी।
मैम को कोई मैसेज करो रे। और कुछ करने का जरूरत नहीं है, क्लास खत्म। और 12 मिनट तो बचा है भाई, तो आज का क्लास कैंसिल है भाई। मेरे मेरे घड़ी में 11 बज गया भाई। 10 मिनट बाद एक्स्ट्रा क्लास ना ले। मेरे घड़ी में 11 बज गया है। हाँ घोड़ा है ना तेरा। क्लास खत्म, चल बाय। आज मैम बोल रही होगी कि होच्छे बुझते पाच्छी ना कि होलो है। देखना मैम शाम को क्लास ले लेगी। अटेंडी नहीं करेंगे, शाम खाली घुसेंगे ट्रेनर से। तेरा क्लास ले लेगी कॉल करके। सुनाई दे रहा है? ए एम आई ऑडिबल? यस मैम। ओह जो जो हुआ ना बाप रे, क्या हो रहा था क्या नहीं हो रहा था, मुझे आज स्टार्टिंग से ऐसा हो रहा है। थोड़ा सा 10 मिनट बता के छोड़ दे रहे। सो देखो फिर से हम जा रहे हैं व्हाइट बोर्ड पे, सिर्फ 2-3 लाइन लिखना है। अच्छा बोलो, डिफरेंशियल इक्वेशन 1 डायमेंशन में जैसे था वो क्या था? d2x by d2 psi by dx² था ना? Here what I will write? নেটওয়ার্কের বিশাল জানি না কি সব হচ্ছে। স্যার আসছি আসছি, আমি ক্লাসটার ঝামেলা হচ্ছে তখন থেকে মরা। হ্যাঁ तुम लोग भी वेट किए, देखो फिर से नहीं हो रहा है मेरा। अभी होगा क्या? हाँ 2 कहाँ से आ गया?
होगा लग रहा है। हाँ हो रहा है। उफ ये सुनाई दे रहा है, ये कहाँ से क्या हो गया, ये वाला अच्छा है। ए तुम लोगों को सुनाई दे रहा है? यस मैम। यस मैम। देखो क्या था, d2 psi by dx square, देखो क्या था d2 psi by dx square, जब one dimension start किए थे उसके जगह पे हम क्या करेंगे, उसके जगह के पढ़ेंगे जगह पे लिखेंगे grad square psi plus क्या लिखेंगे बोलो, 2m by h cross square, उसके बाद बोलो e minus vr, ये है Schrodinger wave equation, psi, psi is a function of what, r, साइज़ फंक्शन ऑफ आर, इसको जीरो करेंगे और इनसाइड द बॉक्स क्या करेंगे, वीआर का वैल्यू क्या है इनसाइड द बॉक्स, जीरो, बोलो जीरो, जीरो है। तो सेम वे है, ग्रेड स्क्वायर साई आर, हाँ, प्लस 2m बाय h क्रॉस स्क्वायर e साई आर, ये हुआ जीरो, ठीक है। इसका बाद का जो पार्ट है वो हम नोट पे भेज देंगे, डेरिवेशन 2-3 पेज का है, देख लेना एक बार समझने के लिए। उसके बाद इसका सॉल्यूशन कौन सा है बोलो, वन डायमेंशन में सॉल्यूशन था साई एक्स, हियर व्हाट इज द सॉल्यूशन, साई, बोलो क्या है, साई आर, दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन। सो साई आर का वैल्यू क्या है, साई आर का वैल्यू हम डायरेक्टली लिख रहे हैं, ये याद में रखना। एक्चुअली साई में क्या होगा, साई एक्स होगा, साई वाई होगा, साई जेड होगा, सब कुछ होगा, ठीक है। साई एक्स के लिए क्या है बोलो, रूट ओवर 2 बाय एल एक्स, समझ में आया, 2 बाय एल नहीं, एल एक्स। देन ए वन डायमेंशन का बोल बताओ, वन डायमेंशन में साई एक्स क्या था बोलो, कोई एक बोलो जल्दी बोलो, साई एक्स क्या था वन डायमेंशन में, कल हम जो डिस्कस किए, रूट टू बाय एल साइन एन पाई एक्स बाय एल, रूट ओवर 2 बाय एल, रूट ओवर व्हाट, रूट ओवर 2 बाय एल, 2 बाय एल, देन साइन एन पाई एक्स बाय एल, देन साइन एन पाई, सो एन इधर एन नहीं होगा, एन एक्स होगा, एन सफिक्स एक्स, पाई होगा, एक्स बड़ा एक्स होगा, देन एल के जगह पे क्या होगा, एल एक्स, समझ में आया। उसके साथ क्या होगा, और एक टर्म होगा, रूट ओवर 2 बाय बोलो एल वाई, साइन ए वाई टर्म, एन वाई पाई वाई बाय एल वाई, उसके साथ कौन सा टर्म होगा, एल जेड, साइन एन जेड, ये सफिक्स है, पाई जेड डिवाइडेड बाय एल जेड, समझ में आया। ये होगा टोटल वेव फंक्शन इन थ्री डायमेंशन, देखो एक्स में इतना है, वाई में इतना है, जेड में इतना है, तो एल एक्स एल वाई एल जेड है, क्योंकि जो बॉक्स था वो थ्री डायमेंशनल बॉक्स है, उसका डायमेंशन अलोंग एक्स इट इज एल एक्स, इट इज एल वाई अलोंग वाई एंड इट इज एल जेड। तो एक साथ क्या लिख सकते हैं बोलो, रूट ओवर 8 बाई क्या लिखे, एल एक्स एल वाई एल जेड, सो डायरेक्टली हम लिख रहे हैं, देखो साई आर क्या होगा बोलो, रूट ओवर 8 बाय एल एक्स एल वाई एल जेड, देन साइन एन एक्स पाई एक्स बाय एल एक्स, देन साइन एन वाई पाई वाई बाय एल वाई, साइन एन जेड पाई जेड बाय एल जेड, समझ में आया, ठीक है। ये है वेव फंक्शन फॉर द पार्टिकल कन्फाइन इन अ थ्री डायमेंशनल बॉक्स, ओके। अभी इसका एनर्जी बताओ कौन सा होगा, ई का फॉर्म क्या था बोलो, एच क्रॉस स्क्वायर के स्क्वायर बाय क्या था, 2 क्या था, बाई 2m, एच क्या था, ए स्क्वायर डिवाइड एच क्रॉस स्क्वायर था 4 पाई स्क्वायर, नीचे जैसा है 2m रहा, k का वैल्यू बोलो, k अभी क्या होगा देखो, k x स्क्वायर प्लस k y स्क्वायर प्लस k z स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो हुआ देखो a स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8m पाई स्क्वायर, अभी k x स्क्वायर का वैल्यू बोलो, k क्या है n पाई बाय l, इधर क्या होगा,
एन एक्स पाई बाई एल स्क्वायर, ठीक है। ठीक है और नहीं, इज इट ओके? यस मैम। तो देखो ये कैंसल हुआ, ऊपर नीचे पाई कैंसल हुआ। तो एट का ई का वैल्यू बोलो, ई इक्वल टू क्या है बोलो, ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय एट एम, उसके बाद क्या होगा, एन एक्स स्क्वायर बाय एल एक्स स्क्वायर। हाँ, ब्रैकेट के अंदर लिखो एन एक्स स्क्वायर बाय एल एक्स स्क्वायर, देन एन वाई स्क्वायर बाय एल वाई स्क्वायर प्लस एन जेड स्क्वायर बाय एल जेड स्क्वायर। ठीक है, ठीक है और नहीं? ठीक है। अभी ये हुआ, ये याद में रखना, ये एमसीक्यू में दिया जा सकता है। द एक्सप्रेशन ऑफ एनर्जी फॉर ए पार्टिकल कन्फाइंड इन ए क्यूबिकल थ्री डायमेंशनल, सॉरी इन ए थ्री डायमेंशनल बॉक्स इज दिस एनर्जी एक्सप्रेशन। इसके अप्रोक्सीमेशन ले ले, मानो क्यूबिकल बॉक्स बोला, क्यूबिकल बॉक्स हुआ तो क्या होगा बोलो, एल एक्स एल वाई एल जेड क्या होगा, एल एक्स इक्वल टू एल वाई इक्वल टू क्या होगा, एल जेड। क्यूबिकल हुआ तो अभी एनर्जी का एक्सप्रेशन बताओ, बताओ बोलो, ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय एट एम एल स्क्वायर, देन एन एक्स स्क्वायर प्लस एन वाई स्क्वायर प्लस एन जेड स्क्वायर। समझ में आया? ए याद रखो, एक्सप्रेशन ऑफ एनर्जी फॉर द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए थ्री डायमेंशनल बॉक्स, थ्री डायमेंशनल क्यूबिकल बॉक्स, थ्री क्यूबिकल बॉक्स मतलब थ्री डायमेंशनल बॉक्स। द एनर्जी ऑफ द पार्टिकल कन्फाइंड इन ए क्यूबिकल बॉक्स, व्हाट इज द एक्सप्रेशन ऑफ एनर्जी, ई इक्वल टू ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय एट एम स्क्वायर, एन एक्स स्क्वायर प्लस एन वाई स्क्वायर प्लस एन जेड स्क्वायर। वन डायमेंशन में क्या था बोलो, एन वाई एन जेड रहेगा, वन डायमेंशन में एन वाई एन जेड रहेगा। तो क्या होगा, ये यहाँ से न्यूमेरिकल आता है। फॉर द ग्राउंड स्टेट पार्टिकल कन्फाइंड इन ए थ्री डायमेंशनल बॉक्स, हम थोड़ा क्वेश्चन हम यहाँ बाद में तुम लोगों के साथ डिस्कस कर देंगे यहाँ से कौन सा टाइप का क्वेश्चन आता है। तो इधर जो ये इंपॉर्टेंट है एनर्जी एक्सप्रेशन याद रखो, उसके बाद डीजेनरेसी एक टर्म है, हाँ ये झट से सुनो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दो मिनट लगेगा, सभी लोग हो क्या आज, अभी कितना प्रेजेंट है देखो, तो टोटल कितना प्रेजेंट है अभी, कितने सारे स्टूडेंट प्रेजेंट है बोलो, 41 है। पांच मिनट हम डिस्कस कर ही दे रहे हैं, मानो ग्राउंड स्टेट के लिए देखो, हम एक स्टेट लिख रहे हैं ग्राउंड स्टेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से दो तीन एमसीक्यू आ सकता है। ग्राउंड स्टेट के लिए एन एक्स एन वाई एन जेड का वैल्यू क्या होगा, 1 1 1 ऐसा होगा। तो ग्राउंड स्टेट के लिए एनर्जी क्या होगा बोलो, एनर्जी क्या होगा एक्सप्रेशन यहां से, 1 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर, तुमने कितना हुआ, ठीक है समझ में आ गया, आया समझ में, नहीं आया? यस मैम। ठीक है, तो ग्राउंड स्टेट एक्चुअली ये स्टेट होता है नॉन डिजेनरेट स्टेट, नॉन डीजेनरेट स्टेट, क्यों, क्योंकि ये देखो जो nx ny nz तीनों को 1 1 1 को छोड़ के और पॉसिबल कोई अरेंजमेंट है नहीं है, ये हम सेकंड में जा रहे हैं तो तुम लोगों को पता चलेगा, ये ठीक से सुनो, ये सब दो तीन न्यूमेरिकल आ सकता है, मतलब एमसीक्यू
कुछ भी आ सकता है, ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट हम ले रहे हैं, ठीक से सुनो इसे। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए देखो, एक टू को लाएंगे और बाकी दो वन होगा, टू वन वन हो सकता है एक स्टेट, और एक कौन सा स्टेट हो सकता है वन टू वन, और एक स्टेट हो सकता है वन वन टू। समझ में आया? देखो ये एक कॉम्बिनेशन है क्वांटम नंबर का, ये एक कॉम्बिनेशन है और ये एक कॉम्बिनेशन है। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में हमें एक दो को लाना है और बाकी दो वन रहेगा, तो इसके साथ कितना कॉम्बिनेशन हुआ पॉसिबल, बोलो कितना कॉम्बिनेशन, कितना हुआ, एक दो तीन, कितना कॉम्बिनेशन हुआ, थ्री। तो इस स्टेट का डिजेनरेसी है थ्री, ई जे ना रेसी कितना है थ्री है, मतलब थ्री पॉसिबल कॉम्बिनेशन से देखो एन एक्स एन वाई एन जेड का। तो ये और हर एक स्टेट का, मतलब ये स्टेट है, ये जो स्टेट है इसका एनर्जी बताओ तो कितना है, ई कितना है, टू स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर कितना है, फोर प्लस वन प्लस वन सिक्स, तो सिक्स एट स्क्वायर डिवाइडेड बाय क्या है बोलो, इस स्टेट का एनर्जी कितना है, 6a स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8ml स्क्वायर। अच्छा बोलो ये स्टेट का कितना एनर्जी है, सेम है ना, ये स्टेट का कितना एनर्जी है बोलो, सेम सेम। तो इसे ही डिजेनरेसी बोला जाता है। देखो डिफरेंट डिफरेंट क्वांटम नंबर्स है, डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबल अरेंजमेंट्स ऑफ द सेट्स है, पर उसके बाद भी सभी जो स्टेट है देखो सभी का एनर्जी सेम है, दे आर कॉल्ड डिजेनरेट स्टेट्स। तो जितना नंबर ऐसे मिलेगा, जितना सेट मिलेगा वो उतना होगा डिजेनरेसी लेवल। तो अभी ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का डिजेनरेसी कितना है बोलो, कितना कॉम्बिनेशन मिला, थ्री। तो इसलिए ये डिजेनरेसी है इसका थ्री, मतलब ये हर एक स्टेट का, ये एक स्टेट, ये एक स्टेट, ये एक स्टेट, सभी का एनर्जी सेम है। अभी फर्स्ट अभी ग्राउंड स्टेट को नाम क्या लिखे बोलो, क्या लिखा गया है, नॉन बोलो, नॉन डिजेनरेट स्टेट है, नॉन डिजेनरेट स्टेट, क्योंकि देखो वन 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 तीनों को लेके, तीनों वन के साथ कोई और पॉसिबल कॉम्बिनेशन है क्या, नहीं मैम, वन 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 को और कोई अरेंजमेंट कर सकते हैं, नो मैम, तो ये कोई अरेंजमेंट कर नहीं सकते, इसलिए ये है नॉन डिजेनरेट स्टेट। तो ये क्वेश्चन आता है डिजेनरेसी नहीं है, ये नॉन डिजेनरेट स्टेट है, ये स्टेट का कोई डिजेनरेसी नहीं है, तो ये बोला जाता है ग्राउंड स्टेट इज नॉन डिजेनरेट स्टेट। ये ऐसा दिया जाएगा डिजेनरेसी थ्री डिजेनरेसी फोर कौन सा है, और इसे नॉन, इसको सिंगलेट स्टेट भी बोला जाता है, हाँ कभी कभी सिंगलेट स्टेट भी बोला जाता है, मतलब नॉन डिजेनरेट स्टेट, और जिसका डिजेनरेसी थ्री है इसको थ्री फोल्ड डिजेनरेट बोला जा सकता है कभी कभी, ये डिफरेंट टर्म्स है, थ्री फोल्ड डिजेनरेट ये याद में रखना, इसका है थ्री फोल्ड, थ्री डिजेनरेसी थ्री और थ्री फोल्ड डिजेनरेसी। अभी सेकेंड एक्साइटेड स्टेट, और एक मिनट लगेगा हम खत्म कर रहे हैं। अभी सेकेंड एक्साइटेड स्टेट के लिए बोलो क्या करेंगे, और एक दो को ले आएंगे, सेकेंड एक्साइटेड स्टेट क्या करेंगे बोलो, कॉम्बिनेशन बताओ जल्दी जल्दी, पहले तीनों वन था उसके बाद एक वन को हटा के दो लाए, अभी दो वन को हटा के और एक सेकेंड वन को हटा के फिर से एक दो लाना होगा, बोलो बोलो जल्दी बोलो, फर्स्ट कॉम्बिनेशन क्या करे, टू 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 वन वन टू वन टू टू वन टू टू वन। हाँ देखो फिर से मुझे लिखने का प्रॉब्लम हो रहा है मुझे, हाँ अच्छा पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं, तो हम बोल रहे हैं देखो टू टू वन उसके बाद टू वन टू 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 वन, पहले और लास्ट में दोनों दो को भेजो, बीच में वन को भेजो और फिर से लास्ट में वन को, मतलब कॉम्बिनेशन जो है कुछ भी नहीं हो रहा है मेरा फिर से, तो देखो टू टू वन इसको साथ कितना कॉम्बिनेशन पॉसिबल है जल्दी बताओ, कितना कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, थ्री टू टू वन देन वन टू टू और लास्ट वाला टू वन टू टू वन टू, हाँ टू टू वन वन टू टू और टू वन टू, देखो तीनों कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, तो इसका डिजेनरेसी कितना है, थ्री
थ्री है और थ्री पोल जनरेट है और ये सेकंड एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी कितना है बोलो जल्दी बोलो, टू स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर कितना हुआ, फोर प्लस वन कितना हुआ, डिजेनरेसी कौन सा है एमसीक्यू में बोला जाए, फर्स्ट ग्राउंड स्टेट क्या है, नॉन डिजेनरेट है और सिंगलेट स्टेट है, उसका डिजेनरेसी नहीं है। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट थ्री पोल डिजेनरेट स्टेट, सेकंड एक्साइटेड स्टेट थ्री पोल डिजेनरेट स्टेट है, दोनों में डिजेनरेसी है ऑफ द ऑर्डर ऑफ थ्री। हम टू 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 स्टेट ले नेक्स्ट स्टेट देन उसका डिजेनरेसी क्या होगा बोलो, उसका डिजेनरेसी नहीं है मतलब ये फिर से नॉन डिजेनरेट स्टेट। समझ में आ गया ये डिजेनरेसी कौन सा चीज है, मतलब डिफरेंट सेट्स ऑफ क्वांटम नंबर्स है, कितना सेट्स ऑफ क्वांटम नंबर्स हो रहा है एक स्टेट में वो देखना है, जितना सेट आएगा उतना डिजेनरेसी लेवल होगा। थ्री सेट्स आया तो थ्री फोल्ड डिजेनरेट और डिजेनरेसी ऑफ द ऑर्डर ऑफ थ्री, और उसके हर एक जो सेट स्टेट है उसका एनर्जी सेम होगा, मतलब टू टू वन स्टेट का एनर्जी वन टू टू एनर्जी वन टू टू स्टेट का एनर्जी टू वन टू स्टेट का एनर्जी सभी का एनर्जी सेम जैसा है। ठीक है समझ में आ गया व्हाट इज डिजेनरेसी। यस मैम। ठीक है तो आज क्या डिस्कस किया, पार्टिकल कन्फाइन इन ए थ्री डायमेंशनल बॉक्स, उसका श्रोडिंगर वेव इक्वेशन, उसका वेव फंक्शन, उसका एनर्जी एंड उसके बाद क्यूबिकल बॉक्स के लिए क्या होगा एनर्जी, और उसके बाद ये सब जो डिजेनरेसी हम डिस्कस किए सभी क्यूबिकल बॉक्स के ऊपर किए, क्योंकि देखना उधर एल का वैल्यू सेम आई हैव टेकन। ओके सो टाइम इज ओवर, यू हैव नेक्स्ट क्लास, आई एम जस्ट एंडिंग माई क्लास। आज बहुत प्रॉब्लम हुआ, बहुत प्रॉब्लम हुआ पर एक खत्म हो गया क्वांटम मैकेनिक्स, यही बहुत बात है। ठीक है सो एंडिंग माई क्लास, लीव द क्लास।